All 11 of us got into her and surrendered ourselves to God's mercy and the wild sea. हम सभी 11 लोग उस बोट में सवार हो गए और खुद को God's mercy means भगवान की दया और वाइल्ड सी के सामने सरेंडर कर दिया। वाइल्ड इज़ यूज टू डिस्क्राइब द सी व्हेन इट इज़ स्टॉर्मी। समुद्र के तूफानी होने पर उसे डिस्क्राइब करने के लिए वाइल्ड वर्ड का यूज़ किया जाता है। Though the storm had become weak, yet the sea ran really high upon the shore and might as well be called Dan Wild Zee, as the Dutch call the sea in a storm. हालांकि जो तूफान था वो थोड़ा कमज़ोर हो गया था, फिर भी किनारे पर समुद्र बहुत ऊंचा उठ रहा था, बहुत ही ज़्यादा वायलेंट था और शायद इसीलिए इसे डैन वाइल्ड ज़ी कहा जा सकता था, क्योंकि डच समुद्र में आए तूफान को यही बुलाते हैं। Now our situation was very bleak because we all saw plainly that the sea went so high that the boat could not survive. अब हमारी स्थिति बहुत ही ज़्यादा ब्लीक थी। ब्लीक मीन्स अनफेवरेबल, नॉट होपफुल, क्योंकि हम सभी ने स्पष्ट रूप से देखा था समुद्र की लहरें इतनी ऊंची उठ रही थी कि बोट सर्वाइव ही नहीं कर सकती थी। We were certain that we would drown. हम श्योर थे कि हम डूब जाएंगे। There was no way to make sail. नाव को चलाने का कोई तरीका नहीं था। So we rowed hard by working at the oars, aiming to guide us towards the land. Oars कहते हैं बोट चलाने के लिए यूज़ किए जाने वाले ब्लेड। इसलिए हम ओर्स की सहायता से मेहनत से नाव को चलाकर आगे बढ़े ताकि हम अपने लक्ष्य की तरफ ज़मीन की तरफ बढ़ सकें। After we had rowed for a few leagues, a raging mountain-like wave came rolling astern of us. लीग्स होता है पुराने ज़माने का मेज़रमेंट होता है लैंड को डिस्टेंस के मेज़र करने के लिए, मील का फासला वो भी बोलते हैं इसे। जब नाव को चलाते हुए कुछ मील का फासला तय हो गया तो एक रेजिंग मीन्स वायलेंट अनकंट्रोलेबल पहाड़ जैसी ऊंची वेव घूमते हुए हमारी बोट के एस्टर्न मीन्स बोट के पिछले हिस्से तक आ गई थी। इट टुक अस विद सच अ फरी दैट इट ओवरसेट द बोट एट वंस। ये वेव हमें इतने गुस्से तेज़ी के साथ अपने साथ ले गई कि बोट अचानक से ओवरसेट हो गई, मीन्स उलट गई। We did not have time even to say, "Oh God," we were swallowed by the sea in a moment. हमारे पास हे भगवान कहने के लिए भी समय नहीं था, एक ही मोमेंट में समुद्र ने हमें निगल लिया। Nothing can describe the confusion I felt as I sank into the water. जब मैं पानी में डूबा तो उस समय मैंने क्या फील किया, उस कन्फ्यूजन को मैं कुछ भी डिस्क्राइब नहीं कर सकता। Though I swam very well, yet I could not lift myself from the depth of the sea even to draw some breath. हालांकि मैं बहुत अच्छी तरह से तैरा था, फिर भी मैं खुद को समुद्र की गहराई से ऊपर नहीं उठा सका, यहाँ तक कि कुछ सांस लेने के लिए भी नहीं। Suddenly a wave lifted me and carried me a long way on to the shore of an island. अचानक एक लहर ने मुझे उठा लिया और मुझे दूर तक आइलैंड के शोर तक ले गई। I was almost dead as I had swallowed a lot of water. मैं लगभग मर चुका था क्योंकि मैं बहुत सारा पानी निगल गया था। With great difficulty I got upon my feet and tried to make towards the land as far as I could, attempting to avoid another wave should it return and swamp me again. बड़ी मुश्किल से मैं अपने पैरों पर खड़ा हुआ और मैंने कोशिश की कि जहाँ तक हो सके ज़मीन की ओर बढ़ूँ दूसरी वेव से बचने के लिए, ताकि वो फिर वापस आकर मुझे फिर से डिफ़िकल्ट सिचुएशन में ना पहुँचा दे, फिर से मुझे पानी में ना ले जाए, समुद्र के अंदर गहराई में ना ले जाए। बट आई सून फाउंड इट वॉज इम्पॉसिबल टू अवॉइड द नेक्स्ट वेव। बट जल्दी मैंने पाया कि नेक्स्ट वेव से बचना इम्पॉसिबल था। द सी केम आफ्टर मी एज हाई एज ए ग्रेट हिल एंड एज फ्यूरियसली एज एन एनिमी। समुद्र मेरी तरफ एक ग्रेट हिल की तरह ऊंचा और एक उग्र दुश्मन की तरह गुस्से से मेरी तरफ आया, मेरी तरफ बढ़ा। आई हैड नो एनर्जी टू फाइट इट। मेरे पास इससे लड़ने की कोई एनर्जी नहीं थी। आई प्लान टू होल्ड माई ब्रीथ एंड रेज माई सेल्फ अबव द वाटर इफ़ आई कुड एंड ट्राई टू पायलट माई सेल्फ टू द शोर। मैंने अपनी सांस थामने और ख़ुद को उस पानी से ऊपर उठाने की योजना बनाई अगर मैं ऐसा कर सकता था तो।
और खुद को किनारे पहुंचाने की कोशिश की। I was afraid that the wave that carried me away from the shore might not bring me back to the shore again. It might throw me deeper into the sea. मुझे डर था कि जो वेव मुझे किनारे से दूर ले गई थी, हो सकता है कि वह मुझे फिर से किनारे तक ना ले जाए, हो सकता है कि वह मुझे गहरे समुद्र में फेंक दे।